आजकल तो वो बंदे भी खुद को ओल्ड प्लेयर कहते हैं जिन्हें अभी गेम इंस्टॉल किए 2 साल भी नहीं हुए और पूरी चौड़ में खुद को 2018 का प्लेयर बताते हैं। वो तो इनकी ओल्ड आईडी बैन हो गई थी, वरना इनके पास अभी सीजन 2 की हीरोइक टी शर्ट रहती। और मुझे हंसी तो तब आती है जब 12-13 साल के लौंडे खुद को 2017-18 का प्लेयर बोलते हैं और बताते हैं कि 2018 में ऐसा था वैसा था। अरे भाई, तुम लोग ओल्ड मेमोरीज वाली वीडियो से ज्ञान लेके आते हो और खुद को ओल्ड प्लेयर बताते हो। तो चलो तुम्हें एक चैलेंज देता हूँ, अगर सच में ओल्ड प्लेयर हो तो 3 ऐसी चीजें कमेंट में बताओ जो बस ओल्ड प्लेयर्स ही जानते हूँ। और अपने फेंकू दोस्तों को भी वीडियो जरूर से शेयर करना जो बस फेंकते रहते हैं। बाकी की पोल मैं नेक्स्ट वीडियो में